दिया का ट्यूशन में आज सरस्वती पूजा है, इसके लिए वो सुबह से तैयार होके गई। अभी सब बिखरा हुआ है। नहा धो के वो मेकअप किया खुद ने, मैंने सिर्फ साड़ी पहनाया उसे। और ये देखिए कितना सारा इयररिंग सब बिखरा पड़ा है, अभी सब ठीक करना है। और यहाँ पर एक साड़ी और एक टॉप रखा हुआ है, पता नहीं मैं ये पहनूंगी या नहीं, देखते हैं। अभी सुबह में निकलेंगे। तो आप लोगों ने देखा कि दिया के कोचिंग सेंटर में एक तरफ चल रहा है सरस्वती पूजा और इधर एक तरफ चल रहा है बर्थडे पार्टी। वहाँ सर का बर्थडे था तो इसलिए यहाँ पर केक लाया गया है। चंदो बाबू अभी गाना गा रहे, फिर से गाओ। And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one you're so. तो मैं सुबह अभी यहाँ पर एक लोकनाथ मंदिर है बैरकपुर रोड में, तो वहाँ पर आए थे। पूजा नहीं दिया, बस दर्शन करने के लिए आए थे। दिया अभी घर आ चुकी है, उसके पापा उसको लेके आ गई है सरस्वती पूजा के लिए। दिया उसके कोचिंग सेंटर में गई थी, वहाँ उसने अंजलि दिया। हेलो, उसका कॉल आ गया है, उसका दोस्त फ़ोन कर रही है क्योंकि दिया का एक इयररिंग गुम हो गया है। मिला है उसे, ওরা আগেই বেরিয়ে গেছে, আগে সুপর্ণাকে ফোন করতে হতো। ও তাহলে আর পেলি না, গেল কানেরটা। बाय बाय। গেল তো। यस मॉम। तो दिया सरस्वती पूजा के लिए जो इयररिंग लिया था उसके पापा से, तो वो गुम हो गया है। ये देखिए, वी वर नॉट मेड फॉर ईच अदर, दैट्स व्हाई। ये देखिए, एक इयररिंग है और एक नहीं है। उसने देखा भी नहीं, मैंने घर आते ही देखा किसके इयररिंग एक गुम हो गया है। तो क्या कर सकते हैं। तो ये था दिया का लुक। साड़ी पहनी थी, मैंने सुबह पहना दिया था। वो 10-15 को क्या सेंटर में, कोचिंग सेंटर में गई थी। तो अभी 2 बज रहे हैं, उसको पापा लेके आई। वहाँ पर लंच किया, क्या क्या खिलाया? फ्राइड राइस, आलू दम, दम आलू, पनीर, रसगोल्ला, रसगुल्ले और चटनी, पापड़। अच्छा। और बिस्लरी। बिस्लरी क्या? वाटर। यस, वो भी बताना चाहिए, है ना। और ये मुझे सुबह ने दिया सरस्वती पूजा के लिए फ्लावर। ये मेरा फेवरेट फ्लावर है, कलर भी बहुत अच्छा है, मेरे साड़ी के साथ जा रहा है।
ये है दिया का आज का लुक। बस कानेर इयरिंग गुम हो गया है। चंद्रबाबू हम लोग अभी कहाँ पे जा रहे हैं? बोलो ना, हम तो जानिए ना, बोलो तो सीक्रेट सीक्रेट সেটা নিতে হবে। কোথায় যেন বললে? আরে আমি নিজে সত্যি বলে গেছি। कोথায় बोलो विक्टोरिया? আমি কেন বলবো? हम लोग अभी विक्टोरिया जा रहे हैं, इसलिए हम लोग अभी स्टेशन जा रहे हैं ट्रेन पकड़ने के लिए। ट्रेन को पकड़ता है क्या? चंद्रबाबू कह रहे 3 ट्रेन मिस हो गया हमारा तैयार होते होते अभी बज रहे हैं 3:20 और हम लोग अभी स्टेशन के लिए निकले हैं, जा रहे हैं। And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say 3:22 3:32 कहाँ जा रही हो दिया? बोल दिया मैंने। तो फिर मैं क्यों बोलूँ? तुम जानती हो या नहीं? ऑफकोर्स मैं जानती हूँ। तब क्यों नहीं बता रहे? हमारी विक्टोरिया हमारी तुम क्यों नहीं बोलते हो? चलो साइलेंट ऐसा नहीं है कि चलो नहीं बोलते हैं, मुझसे मेरे से ज़्यादा बोलता है। या फोन पे क्या देख रही हो तुम? हाँ, डाकचे। सुबह अभी टिकट के लिए खड़े हैं लाइन पे, मेट्रो स्टेशन पे है हम लोग अभी। And I like when you say I'm the one you're so easy to love. तो हम लोग अभी दमदम मेट्रो स्टेशन पे है और हम लोग अभी दमदम से मैदान जाने वाले हैं। सुनाई दिया? ये है दिया, मैं और हम लोग दमदम से अभी मैदान जाने वाले हैं। चिकी चिकी चापा चापा रूबी रूबी এসে গেছে ট্রেন। এরপরে হচ্ছে তো শোভাবাজার, তারপরে বাজার। And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one you're so easy to love. तो हम लोग अभी मैदान आ चुके हैं मेट्रो से और अभी पैदल जा रहे हैं।
হ্যাঁ এটা হ্যাঁ इलियट पार्क पहली पिछले साल लास्ट ईयर हम लोग यहाँ पे आए थे। করবো आज और आज चारों तरफ साड़ी और कुर्ता पाजामा पहने हुए सभी को देखने को मिलेंगे क्योंकि आज सरस्वती पूजा है जो कि बंगालियों का वैलेंटाइंस डे है। And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love, yeah. Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me cause I'm freezing. If it wants to see me it's cause you miss me. You say that you will love me every night. তুলবো না এত লাইন And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love, yeah. Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me cause চলো কি দেখছো এটা হ্যাঁ চলো চলো লাইট কি- সাউন্ড করে দেখা যায়। तो हम लोग का यहाँ पे नहीं हुआ। टिकट काउंटर में इतना भीड़ था कि बंद कर दिया हम लोगों ने। तो दिया इतना कुछ करके हम लोग यहाँ पे आए हैं लेकिन देखना नहीं हुआ। तातरीहाट बंद कर दिया, टिकट काउंटर बंद कर दिया तो हम लोग देख नहीं पाए। अब क्या कर सकते हैं और कुछ अभी देखने के लिए जा रहे हैं, देखते हैं वहाँ पे कि हमारा एंट्री होता है या नहीं। अभी शाम हो गया है। মনে হচ্ছে তোমার কথা শুনে যাচ্ছে। যা শোনা যাচ্ছে নাহলে ওগুলো শুনে শুনে আমি আবার অডিও দিয়ে দেবো। पंछियों की आवाज़ बहुत अच्छा लग रहा है ना दिया। क्यों यहाँ पे चारों तरफ फूल ही फूल है आज गुलाब के। যেন বলে এটাকে ডাল কি বড়া, ডালের বড়া। And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love, yeah. Yeah, I can hear লোক ভেতর থেকে বেরোবে তারপরে এখানে টিকিট কেটে And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one you're so easy to love.
लिए आया है दिया लाइट एंड साउंड शो के लाइट एंड साउंड शो के लिए यहाँ पे आए हैं। तो जो होगा वो आप लोगों से शेयर ज़रूर करेंगे। अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी बस टिकट लिया हम लोगों ने और अंदर घुसे हैं और यहाँ पे हम लोग बैठे हैं। तो अभी शुरू होने वाले हैं। तो यहाँ पे 6 बजे टिकट काउंटर खोलते हैं। फिर हम लोगों ने टिकट लिया और यहाँ पे अंदर घुसे हैं। और ये कोटाई शुरू होएगा 6:30 और ये 6:30 को शुरू होने वाले हैं, लेकिन 6:30 हो चुका है। 30 Right. And rhinos? What about them? Oh, the rhinos. They are the ones whose skins could not be penetrated by the teachings of Kolkata's great men. They abused Ram Mohan Roy. And as for Vidyasagar, they made up satirical songs about him and sang them everywhere, which he tolerated, as it happens. Personally, I think these are the precise things that demonstrate how far ahead of the times these great men were. Vivekananda had to hear that he was no sage, for he visited the land of Christians and ate meat. And yet, it was he who made India proud with his speech in Chicago, right? His Guru Ramakrishna was even told he was illiterate. But he attracted the best minds with his natural wisdom and deep knowledge of religion. It was he who said, Joto Moth, Toto Poth. There are as many methods as there are viewpoints. He was referring not just to different faiths, but also to the philosophy of Kolkata's flowing life. We don't care for criticism. Even Rabindranath Tagore had to take it. Apparently, all his writings are convoluted, and he founded Shantiniketan with unclear intention. And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love, yeah. Yeah, I can even focus on sleeping. तो हम लोग अभी सियालदा स्टेशन पे आए हैं और ये सुबह आगे आगे जा रहे हैं दिया का बैग लेकर। दिया बहुत थक चुकी है। चंद्रबाबू चाय पी रहे हैं और क्या है क्रीम रोल, और मेरा अभी भी है। আসছে ट्रेनটা ट्रेनটা अभी हमारा ट्रेन आ चुका है और अभी भी हमारा चाय गरम है। कैसे पियेंगे दिया? हमारा कितना साल से ट्रेन आ गया है, अभी तक और इधर सामने सुबह बैठे हैं और दिया और मैं। दिया अभी तक क्रीम रोल ख़त्म नहीं हुआ, मुंह क्यों छुपा रही है। तो विक्टोरिया मेमोरियल पे हम लाइट एंड साउंड शो देखने के बाद मैदान से बस से हम लोग सियालदा आए और अभी हम लोग ट्रेन पे बैठे हैं वाराणसी जाने के लिए।
तो अभी बज रहे हैं 8:23 ऐसा कुछ कोटाई छाड़ दे 8:23 8:23 8:23 यही छाड़ दे 8:23 बाजे ना 8:20 কি হলো আসবে 23 হোক 23 হয়েছে হয়ে গেছে ভালো আছে কটা বাজে 8:30 না And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love, yeah. तो हम लोग अभी बारासात आ चुके हैं और अभी टोटो में बैठ चुके हैं। ये है दिया पगला गई हो बारासात आ गई हो और अभी भी 2 पैसेंजर बाकी है इसलिए नहीं छोड़ रहा है और हम लोग यहाँ पे बैठे हैं। आज हम तीनों ने ही ब्लैक पहना है और मैं अभी दिखा रही हूँ ब्लॉग ख़त्म होने के बाद बोल रही हूँ देख तो सभी चुके हैं। तो हम लोग तो अभी घर आ चुके हैं और रात को डिनर के लिए शुभो ने कुछ खाना ऑर्डर किया है वो अभी आ ही चुका है और सुबह से आप लोगों को बोलना नहीं हुआ था। तो हमारे तरफ से आप सभी को हैप्पी बसंत पंचमी एंड हैप्पी सरस्वती पूजा एंड हैप्पी वैलेंटाइंस डे। तो आप लोगों को दिखाना नहीं हुआ था शुभो ने मुझे ये दिया है वैलेंटाइंस डे के लिए और ये एक चॉकलेट है ये दोनों और ये बंगाली वैलेंटाइंस डे के लिए ये मिला। और बंगाली वैलेंटाइंस डे क्या होता है कि सरस्वती पूजा के दिन हम लोगों में कहते हैं कि ये बंगाली वैलेंटाइंस डे। And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. तो हम लोगों का डिनर आ चुका है। दिया खोल रही है अभी सुबह खोल रहे हैं क्या है इसमें बहुत कुछ है। And I like when you say I'm the one you're so easy to love. You're easy to love. Yeah, you're so easy to love. And I like. तो ये आया है हमारा बारासात का बारबेक्यू से बारबेक्यू नेशन। तो ये आया है हम लोगों का बारासात का बारबेक्यू नेशन से जो कि एक पैकेज था और ये पैकेज 1150 रुपीज़ का है। सुबह ने ऑर्डर किया था क्या है नहीं है मुझे पता नहीं है अभी खोलने से पता चलेगा। बिरयानी है शायद बहुत सारा कुछ है। ये आज हम लोगों का डिनर है वैलेंटाइंस डे का डिनर है। ये है हम लोगों का वैलेंटाइंस डे का डिनर। तो आज के लिए बस इतना ही हम लोग अभी डिनर कर लेते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करना। And I like when you say I'm the one you're so easy to love.